सो हे गाइस एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग ऑफ इंडिया मोटर व्लॉग्स। और आज मैं फिर से आ चुका हूँ बड़े दिनों बाद अपने बुलेट का काम वाम करा के। जो भी इसमें काम था, इसका जो चेन स्प्रॉकेट था ये देख सकते हैं नया लगा हुआ है, क्लच प्लेट नया लगा हुआ है, पीछे का बेरिंग नया लगा हुआ है, ब्रेक शू, ब्रेक रबर और भी बहुत सारे इसमें कुछ काम वगैरह करवा के मैं लाया हूँ और बड़े अच्छे से बड़े मेहनत से धोया हूँ भाई। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है अब बाइक देखने से। तो चलते हैं आज व्लॉग करने के लिए। सिटी में निकल चुका हूँ मैं फिर से। पहले तो इसमें फ्यूलिंग करवा लेते हैं। स्टार्ट हो जा। अब फ्री हो चुका है एकदम मेरा बाइक और हेलीकॉप्टर। तो हेलीकॉप्टर को लेके फिर से निकल चुके हैं और थोड़ा देखते हैं कि हेलीकॉप्टर रिपेयरिंग के बाद जो है वो कैसा उड़ान भरता है। इसका स्पीडोमीटर मैं अभी ठीक नहीं करा पाया क्योंकि वहाँ पे मीटर वायर वाला जो एक नीचे गियर लगता है, जो बॉक्स रहता है जिसमें मीटर वायर जाके कनेक्ट रहता है, वो वाला उनके पास अवेलेबल नहीं था, जो वाला मेरे को चाहिए था। तो उसको कुछ दिन में मैं ठीक कराऊंगा। तो ये नहीं चल रहा है। बाकी अभी अपना बाइक सही कंडीशन में हो गया है। इसके लिए मिरर ऑर्डर करने हैं यार। मिरर देख रहा हूँ मैं अच्छा खासा। अगर फीडबैक वाला मेरे को मिरर मिल जाएगा तो जल्दी से इसको मंगा के जो है मैं इसमें लगवा लूँगा। काफ़ी स्मूथ सा हो गया है अब तो ये सर्विसिंग वगैरह सब चीज़। बाकी इसका जो चेंज किया हूँ उसके बाद से वाह भाई वाह, मज़ा ही आ जा रहा है अभी तो इसको चलाने में। और एक और सबसे बड़ी बात, अपना जो इंडिया मोटर व्लॉग्स जो चैनल है उसका फर्स्ट पेमेंट आ चुका है। तो इसके लिए आप सबका बहुत बहुत थैंक्स। और सच बताऊं तो जब फर्स्ट पेमेंट आया तो बहुत ही अच्छा लगा मेरे को। तो ये जितने भी पैसे आए हैं मेरे YouTube से उसको मैं अपने बाइक पे ही लगाने वाला हूँ, इसी को ठीक कराने वाला हूँ। इसमें कुछ और अपग्रेड कर सकते हैं अपन। आप लोगों का भी इसमें हिस्सेदारी है। और बहुत ही अच्छा लगा जब मुझे बैंक से कॉल आया कि भैया आपका YouTube का पैसा आया है करके। तो मैं सो रहा था, सडनली मतलब मेरे को ऐसा कॉल आया कि पैसा आया करके मैं अचानक से उठ गया। पता है मतलब होता है यार एक फ़र्स्ट पेमेंट, मतलब जब अपने खुद का जब मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है। तो थैंक यू सो मच गाइज़। मैं रियली आप सबको बहुत बहुत थैंक्स बोलना चाहता हूँ। तो ये सब आप ही लोगों की वजह से हो पाया है। तो ऐसे ही अपने चैनल को जो है सपोर्ट करते रहें आगे भी, और अपने चैनल को ऐसे ही प्यार देते रहें गाइज़। तो आगे अपन और भी बढ़िया कुछ नए चीज़ करेंगे अपने चैनल पे और आप लोगों को भी काफ़ी मज़ा आएगा। सो स्टे अपडेटेड विद इंडिया मोटर व्लॉग्स। और ट्रैफिक हो गया ग्रीन, निकलते हैं यहाँ से।
ग्रीन ट्रैफिक। तो इतना कुछ करने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ा यार। और अब देखते हैं अभी, और अपन अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने का कोशिश करेंगे। और इतने दिनों से मेरा बाइक जो है वो व्लॉग करने का काम जो है हालत में नहीं था, इसलिए मैं व्लॉग वगैरह नहीं कर रहा था। और अभी अपना बाइक अच्छे से बन चुका है, इसलिए मैं इसको बुलाता हूँ हेलीकॉप्टर। एंड दिस इज़ माई हेलीकॉप्टर ब्रो। फ्यूज़ वगैरह भी ठीक करा लिया था मैं, हॉर्न वगैरह इसका बज नहीं रहा था, वो सब सही हो चुका है अब। लेट्स डू अ बीट ऑफ हाइपर राइड। पीछे का चक्का भाई स्किड कर जा रहा है, क्योंकि ब्रेक्स तो नए नए लगे हैं अभी, पीछे ब्रेक्स भी अच्छे हो गए हैं। एक से एक जगह से निकलता है अपना बाइक। भाई बाइक चलाने वाले यहाँ पे बहुत हैं, लेकिन ढंग से चलाने वाले बहुत नहीं हैं। जिन लोग आँख बंद करके चलाते हैं, मतलब पता नहीं उनको किस पे विश्वास रहता है, अगले पे रहता है कि अपने पे रहता है, ये मेरे को समझ नहीं आता। क्योंकि लोग सामने से ऐसे ऐसे कट मार के डिवाइडर क्रॉस करते हैं अचानक से, एकदम सडन। मतलब अभी आप देखे हो कि एक अंकल था, वो अचानक से मतलब रोड काटा और काट नहीं पाया, लेकिन अगर वो काट देता तो मैं उसके ऊपर सीधा सीधा लेके घुसा दिया रहता। गलती उसी की थी। तो मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जब भी आप लोग रोड क्रॉस करते हैं, एक बार आजू बाजू देख लो यार कि कोई आ नहीं रहा है। कोई आ भी रहा है तो वो इस स्पीड में है कि अगर आप रोड क्रॉस करो तो वो आगे निकल जाए या तो फिर पीछे रुक जाए। तो ये सब चीज़ देख के थोड़ा सा किया करो, ये बहुत डर रहता है। खैर बड़े बड़े शहर में तो ऐसा नहीं होता है, वन वे यूज़ ज़्यादा होता है रोड्स का। और यहाँ पे तो यार ऐसे छोटे मोटे सिटीज़ में छोड़ दो, फिर यहाँ कोई तरीका ही नहीं है बाइक वाइक चलाने का।
जिसको जहाँ से मन किया कूद के आ गया, डिवाइडर से इस पार आ गया, डिवाइडर के उस पार चले गया। ये डिवाइडर तो थोड़ा सा बड़ा भी है, कई छोटे छोटे डिवाइडर्स में बाइक ही सीधा चढ़ा के उस साइड ले जाओ, उस साइड से चढ़ा के इस साइड ले जाओ, तो ये चीज़ करना सही नहीं है। और ठंडी लग रहा है यार, ग्लव्स वगैरह ऑर्डर करना पड़ेगा यार अपने लिए। ये देखो कल बनवाया था मैं अपने बाइक को, यहाँ पे ऑयल वगैरह किया है ना, ऑयलिंग वगैरह किया है, सारे मेरे हाथ पे लग के आ रहे हैं। सनसेट भी हो गया और ठंडी भी लगना स्टार्ट हो चुका है यार, काफ़ी ठंडी लग रहा है भाई। अच्छा वो मैं तो स्वेटर पहन के निकल गया था, क्योंकि मेरे को पता था व्लॉग करते करते अगर थोड़ा सा लेट हो गया और मैं शर्ट पहन के बाहर निकला तो ठंडी और ज़्यादा लगता मेरे को, दैट्स वाई। तो गाइज यार आप लोग क्या देख रहे हो ऐसे यार, सब्सक्राइब कर दो भाई, सब्सक्राइब नहीं किए हो फिर भी देख रहे हो यार, सब्सक्राइब कर दो यार, क्या जाता है सब्सक्राइब करने में बताओ, एक सब्सक्राइबर बढ़ जाएगा। सबसे पहले मैं तो डेली उठ के यही देखता हूँ, सबसे पहले यूट्यूब स्टूडियो देखता हूँ, YT स्टूडियो, और उस पर ये देखता हूँ कि मेरे कुछ सब्सक्राइबर बढ़े कि नहीं बढ़े। कभी कभी 5-10 अचानक से बढ़ जाते हैं, सुबह देखता हूँ मैं बहुत खुश हो जाता हूँ देख के, कभी कभी देखता हूँ कि उतने के उतना ही है जितना पिछले रात को था, तो भी खुश हो जाता हूँ। ये सोचता हूँ कि आज नहीं तो कल बढ़ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यही चीज़ आप लोग कंप्लीट कर सकते हो और आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो, जो भाई लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो और यहाँ तक वीडियो देख रहे हो। तो ये रिक्वेस्ट है यार, सब्सक्राइब करने में कुछ जाता नहीं है, वैसे मेरे को भी जो भी अच्छा लगता है मैं सब्सक्राइब तो कर देता हूँ, पैसे तो लगते नहीं हैं सब्सक्रिप्शन के, तो आप लोग भी सब्सक्राइब कर सकते हो इंडिया मोटो व्लॉग्स को। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो गाइस। ओ भाई इधर तो आउटर है और ज़्यादा ठंडी लग रही है। विंटर सीजन बहुत ही प्यारा लगता है। ये इसको देखो, ये अभी जाएगा राइट, ना ही कोई इंडिकेटर दिया है ना कुछ नहीं दिया है। ये देखो ऐसे ऐसे लोगों से बच के रहो यार, अपने बाइक में जो जो चीज़ दिए गए इंडिकेटर यूज़ करो यार, कम से कम हाथ नहीं दे रहे हो, इंडिकेटर यूज़ कर सकते हो कि मेरे को यहाँ जाना, मेरे को वहाँ जाना। और ये वाला टर्निंग तो मेरे को बहुत भयानक लगता है क्योंकि बीच में है ये, ओह भाई मज़ा आ गया गाइस, बहुत ही स्मूथ हो चुका है इसका इंजन वगैरह, सारा चीज़ बहुत मज़ा आ रहा है मेरे को इसको चलाने में। बट आप लोग सब्सक्राइब करो तो मैं इसको डेली चलाऊं यार, और आप लोगों का ऐसा ही प्यार बना रहे अपने इंडिया मोटो व्लॉग्स जो चैनल है उसके ऊपर में। तो इसके लिए अपन स्टिकर ऑर्डर करेंगे, मैंने बताया था इसके पिछले व्लॉग में। स्टिकर, सामने का हेडलाइट मैं बताऊंगा नहीं कौन सा लगवाने वाला हूँ, लेकिन लगवाने के बाद आप लोग बताना कि कैसा लग रहा है, और अगर आप लोग बोलोगे अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं नहीं लगवाऊंगा, निकलवा दूंगा। यस, लेकिन मेरे को नहीं लगता कि आप लोग को अच्छा नहीं लगेगा, आप लोगों को अच्छा ही लगेगा, क्योंकि मेरे को अच्छा लगा तो आप लोगों को भी अच्छा लगेगा मेरे ख्याल से। इसको भगाने में अलग ही लेवल का मज़ा आ रहा है अब। सो आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और बने रहें इंडिया मोटो व्लॉग्स के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।